फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल की ट्यूशन क्लासेस में। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि हम बच्चों को फोनिक साउंड कैसे सिखाएं। स्टार्टिंग में बच्चे फोनिक साउंड सीखते हैं और अब जो पढ़ाने का या सिखाने का तरीका है वो पहले तरीके से बहुत अलग है। पहले हम लोगों ने और आप लोगों ने पहले सीखा होगा A फॉर एप्पल, B फॉर बॉल, बट अब ऐसा नहीं सिखाया जाता। तो आप स्कूल में भेजने से पहले घर पे ही बच्चों को किस तरह से फोनिक साउंड सिखाएं वो मैं आज आपको बताने जा रही हूँ। ये हमारे अल्फ़ाबेट या इंग्लिश लेटर्स। तो बच्चों को हम कैसे सिखाएंगे विद साउंड, फोनिक साउंड इनको हम बोलते हैं। ए सेज आ एप्पल। इसके साथ क्या होगा, बच्चों को इनके साउंड्स समझ आएंगे। अब ए फॉर एप्पल मत सिखाएं, अब सिखाएं ए सेज आ एप्पल, बी सेज बा बॉय, सी सेज का कैट, D says da dog, E says a elephant, F says fa fish, G says g grapes, H says ha hat, I says I iron, J says jug, K says ka kite, L says la lion, M says ma monkey, N says na तो मैंगो बोल दिया, O says orange, P says pa parrot, Q says queen, R says rat, S says sun या soap, T says tiger, U says umbrella, V says van, W says watch, X says Xmas tree, Y says yacht और Z says zebra। ये होते हैं हमारे फोनिक साउंड्स। आजकल जो स्कूल में रीडिंग कराने का तरीका है वो यही है, अब पहले वाला रीडिंग का तरीका नहीं है। तो आप लोग भी घर पे बच्चों को ऐसे ही सिखाएं ताकि उनको साउंड्स के साथ वो चीज़ पढ़ना है। इससे क्या होगा, आगे चल के उनकी रीडिंग इम्प्रूव होगी, उनको इनके साउंड्स क्लियर होंगे और आगे कुछ भी रीड करने में उनको आसानी होगी। तो अब तक के लिए इतना ही। थैंक यू। लाइक करें एंड शेयर करना ना भूलें। थैंक यू।